फ्रेंड्स आज मैंने भोग में बनाए शकरकंदी के पुआ। तो जय श्री श्याम दोस्तों। फ्रेंड्स मेरे घर पर खाटू बाबा हैं तो मैं उनके लिए मीठा भोग बनाती हूँ। संडे है और एकादशी वगैरह पर तो मैंने शकरकंदी को बॉईल कर लिया था, फिर कद्दूकस करके 1-2 कप के करीब आटा लिया, उसमें सफ़ेद तिल और नारियल का बुरादा डाल दिया है, 1 चम्मच घी डाला है और जो शकरकंदी थी उनको कद्दूकस करके डाल दिया। अब ये मैंने चीनी को पिघला लिया था, उसे थोड़ा थोड़ा डालते हुए सॉफ्ट सा आटा लगा लेना है और उसके बाद छोटे छोटे से पेड़े बना के ना ज़्यादा मोटी ना ज़्यादा पतली छोटी छोटी सी पूड़ियाँ बना लेनी है। और इनको फ्रेंड्स आप घी में फ्राई करेंगे तो और ये इतनी टेस्टी और सॉफ्ट बनती है ना कि आपको खाने में मज़ा ही आ जाएगा। इनको दूध से अगर आप खाएंगे या दही से, तो मैंने गर्म घी में इनको धीमी आंच पे एकदम फूली फूली पूड़ियाँ बना ली हैं। यकीन मानिए फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी बनती हैं और इन्हें आप कभी भी बना सकते हैं और ऐसे ही खा सकते हैं बिना किसी चीज़ के, बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो एंजॉय करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।